क्या आपकी किचन की स्लेब भी बर्तन धोने के बाद पानी पानी हो जाता है और पानी को साफ करते करते काफी समय निकल जाता है? तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए मैंने मीशो से बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में ये डिश वॉशर ऑर्गेनाइजर मंगा लिया। इसमें आपको ढेर सारे स्पेस मिल जाते हैं जिसमें आपके काफी सारे बर्तनों को धो करके आराम से रख सकते हो, और इसके साथ एक होल्डर भी दिया गया है जिसमें आप स्पून फोर्क वगैरह भी आराम से रख सकते हो, या फिर कोई बड़ी चम्मच है तो उसको भी रख सकते हो। इसमें नीचे दी गई ट्रे की मदद से ये सारा पानी बाहर निकल आता है जिसकी वजह से हमारा स्लेब बिल्कुल भी गीला नहीं रहता है। तो मुझे तो ये प्रोडक्ट बहुत पसंद आया। अगर आप भी मंगाना चाहते हो तो कमेंट में लिंक या पीपी टाइप कर दो, आपको लिंक रिसीव हो जाएगा। फॉलो करके ही कमेंट करना वरना आपको लिंक नहीं मिलेगा।